चलो यार, आज तो चिकन फ्राई खाई जाएगा। ये यार, ये तो लड़की यार सोई हुई है। रुको, मैं इसे जगा कर उठा देता हूँ। अरे यार, ये तो उठ भी नहीं रही है। मैं क्या करता हूँ, चलो यार, मैं अपना चिकन बिक देता हूँ और इतने सारे पैसे उठा लेता हूँ। आज का तो पूरा दिन ही बन गया भाई साहब। सुबह सुबह इतने सारे पैसे, चलो जल्दी से उठाकर और यहाँ से मैं भाग लेता हूँ। कोई देख, तुमने इस लड़की के सारे पैसे क्यों उठा लियो? ज्यादा गबर गबर मत कर। चाहिए तो तुझे ले, मैं आधा दे देता हूँ और आधा लेके जाता हूँ। नहीं, मुझे पूरे पैसे चाहिए। मुझे इस लड़की के सारे पैसे लौटाने हैं। चलो मुझे सारे पैसे दो और जल्दी से भागना है तो भाग जाओ, नहीं तो मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर देता हूँ। चलो यार, भाग लेता हूँ जल्दी से। ये लड़की तो एकदम बेहोश हो गई है। चलो मैं इसके ही वॉलेट में सारे पैसे छुपाकर इसी के पास ढक देती हूँ अच्छे तरीके से, चाहे कोई देख ना ले। अगर मेरी ये काम आप लोग को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को